Realme ने अपनी 14 सीरीज के 5G स्मार्टफोन लॉन्च कर दी है, जो कि अपने फीचर्स और परफॉर्मेंस के कारण काफी चर्चे में है। हर बार की तरह इसमें आपको 3 फोन देखने को मिलेंगे, Realme 14, Realme 14 Pro, Realme 14 Pro Plus। हर बार की तरह इसमें भी आपको एक बढ़िया डिजाइन देखने को मिलेगी, जिसमें आपको बैक काफी शानदार देखने को मिलेगा। इसमें आपको टेम्परेचर के साथ कलर बदलने का फीचर्स भी देखने को मिलेगा। तो इसमें 6.7 इंचेस की कर्व डिस्प्ले देखने को मिलेगी, जो कि 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट साथ आ सकती है। अगर इसके परफॉर्मेंस की बात की जाए तो इसमें स्नैपड्रैगन का 7S Gen 3 देखने को मिल सकता है। और अगर इसके सॉफ्टवेयर की बात की जाए तो इसमें आपको Android 15 और साथ ही Realme की UI 6.0 के साथ देखने को मिलेगा। अगर इस फोन में कैमरे की बात की जाए तो इसमें बैक में ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा। और इसमें बैटरी की बात की जाए तो इसमें 6000 की बड़ी बैटरी देखने को मिलेगी। साथ ही इसमें 67 वाट का चार्जर भी देखने को मिल सकता है।